बोलती है। जटायु भैया, आपने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? मैं भी तो अपना घर चलाने की ही कोशिश कर रही थी। आपने मेरे सारे फलों के बगीचे में पॉइजन मिला दिया। अब बताइए, अब मैं क्या करूं? अगर मैं चाहूं तो अभी के अभी जाके पुलिस कंप्लेन कर सकती हूं। इससे तुरंत आप जेल में चले जाएंगे। पर मैंने ऐसा नहीं किया। मैं सोच रही थी पहले आपसे बात कर लूं, उसके बाद कुछ करूंगी। आपने ऐसा क्यों किया जटायु भैया, मुझे बताइए। नहीं टुनटुनी, ये सब तुम क्या बोल रही हो? मैंने तुम्हारे